नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से हमारे नए वीडियो के अंदर। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं ग्रे नारो का वायरलेस माइक, जो यूट्यूबर के लिए या फिर ट्रैवल ब्लॉगर के लिए सबसे बेस्ट माइक रहता है। तो ये मैंने हाल ही में परचेज करा है अमेजोन से, तो बहुत ही कम रेट पे ये हमें मिल चुका है। तो आज इसे अनबॉक्सिंग करते हैं और प्राइस वगैरह सब जानते हैं और इसका रिव्यू देखते हैं, कितना क्या कैसे रहता है, कैसे कनेक्ट होता है, सारी जानकारी इस वीडियो में देखते हैं। तो आइए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। ये है गेनारो का वायरलेस माइक्रोफोन, जो इस टाइप की कुछ पैकिंग के अंदर आता है और ये सी टाइप के फ़ोन के अंदर लगेगा। सी टाइप का इसका है, तो ये इस टाइप का ये है। और सबसे पहले इसका जो इसके अंदर रेट लगी हुई है वो 1999 लगी हुई है, लेकिन एक्चुअल के अंदर अपन को ये 999 में अमेजोन से मिला है। तो इसकी कुछ खासियत है, जैसे HD साउंड क्वालिटी है, इंटेलिजेंट नॉइस रिडक्शन है और वेव मोड है और लॉन्ग लाइफ बैटरी है, 6 घंटे का है, पोर्टेबल है और वायरली कंफर्टेबल है। मतलब किसी में भी एंड्रॉयड मोबाइल में, लैपटॉप में, अदर हर सी टाइप की डिवाइस में ये कनेक्ट हो सकता है। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते और ये इसको अपन ओपन करके देखते हैं। वाह, शानदार, सुपर। मतलब दिखने में भी इतना एकदम प्रीमियम क्वालिटी का लग रहा है। तो इसको फटाफट से इसका अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। क्या क्या है इसके अंदर हम इसे चेक कर लेते हैं। इनके 2 माइक्रोफोन है और एक इसका ये रिसीवर है जो अपने मोबाइल के अंदर अटैच होगा। तो अभी मैं इस फ़ोन में कनेक्ट करके, ये जो भी मेरे वॉइस जो आ रही है ना, डायरेक्ट मेरे इस फ़ोन के थ्रू आ रही है। अब मैं इसको अपने फ़ोन में कनेक्ट करके, उसका भी रूम का फ़ैन भी बंद है, तो उसके बाद रूम का फ़ैन भी ऑन करके फिर इसके साथ इसका करके देखेंगे। तो कुछ ये इस तरह का है। ये देख लीजिए, ये इसकी क्वालिटी है। और ये एयर वॉइस को रोकने के लिए, हवा को रोकने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है और ये सबसे बेस्ट। और इसका पावर का बटन ये है और अपने चाहो तो अपनी कॉलर पे लगा सकते हैं। और ये इसका 3 लेवल का कैंसिलेशन का इसमें है। तो एक ये है और दूसरा इसके साथ ये है। तो 2 मिल सकते हैं अगर किसी इंटरव्यू लेने के लिए किसी, तो 2 जनों के साथ अपने ये माइक लगाकर अपना वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो और इसके अंदर वो देख लेते हैं और क्या क्या इसके अंदर साथ में आया हुआ है, तो इसको देख लेते हैं फटाफट से। हम देखते हैं। अच्छा, ये अगर एक्स्ट्रा में है, अगर अपन को इसको रिमूव करके, अगर इसकी अगर अपन को ज़रूरत नहीं है तो ये अपन यहाँ से हटा भी सकते हैं। इसको हटाने के बाद इसको अपन कंफर्टेबली इसके साथ ये लगा सकते हैं। तो ये बेसिकली एयर के लिए होता है। अगर हवा अगर ज़्यादा हो रही है, अगर उस टाइम अपन कुछ ब्लॉगिंग वगैरह कर रहे हो तो अपन इसका यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो नॉर्मली अपन इसका यूज़ कर सकते हैं। तो इनके साथ एक्स्ट्रा दे रखे हैं। और इसके साथ क्या क्या देख लेते हैं। ये देखो इसके आगे, और इसकी एक केबल है। अच्छा, गुड। ये सबसे अच्छी चीज़ मुझे ये लग रही है, एक USB पिन है, 2 C टाइप पोर्ट, मतलब इस दोनों को अपन विद इन एक टाइम में के अंदर दोनों को साथ में चार्ज कर सकते हैं। इसको जैसे कनेक्ट हो चुका है। तो ये फ़ोन से कनेक्ट हो चुका है माइक, और इसके पीछे बैक साइड में इसका बैक बटन है पावर ऑन करने का, और इसी तरह अपन इसको पावर ऑन करके कनेक्ट कर सकते हैं। और अब जो मेरी आवाज़ आ रही है वही आ रही है, वो इसी माइक से थ्रू आ रही है। जो फर्स्ट लेवल पर है, और जो आप मेरी वॉइस सुन रहे हो इसी माइक के थ्रू वॉइस आ रही है। जो पहले हम वॉइस आ रही थी उसमें और इसमें अभी फ़र्क है। अभी जो वॉइस फ़ैन की आवाज़ भी ये साथ में कैप्चर हो रही होगी। तो ये इसका फर्स्ट लेवल है। तो इसको अपन सेकंड लेवल पर जाते हैं और देखते हैं फ़ैन की आवाज़ कितनी कम होती है। तो इसको एक बार मैं होल्ड प्रेस करूँगा पावर बटन को, तो 2 बार क्लिक हुआ है, तो मतलब सेकंड लेवल के ऊपर आ चुका है। अब जो मेरी वॉइस आ रही है वो सेकंड लेवल का वॉइस कैंसिलेशन कर रहा है। जो फ़ैन की आवाज़ आ रही है थोड़ी आपको कम सुनाई दे रही होगी। अब मैं इसको तीसरे लेवल पे ले रहा हूँ, तो तीसरे लेवल पर देखते हैं फ़ैन की आवाज़ कितनी क्या कम होती है। बल्कि लिए एक बार पावर बटन को और प्रेस करूँगा तो 3 बार ये लाइट ब्लिंक करेगी। तो 3 बार ये लाइट ब्लिंक कर चुकी है। अब जो मेरी वॉइस आ रही है वो क्लियरली इसी माइक के आ रही है, और फ़ैन भी, रूम का फ़ैन भी ऑन है। तो आप देख पाएंगे कि कितनी वॉइस कैंसिलेशन हो रही है या नहीं हो रही है। आपको तीनों लेवल मैंने टेस्टिंग करके बता दी है, और इसका परचेज का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं दे देता हूँ। मुझे ये माइक अभी के लिए सबसे बेस्ट लगा है, सबसे बेस्ट माइक है। मैंने काफ़ी रिव्यू वगैरह भी देखे हैं और बेस्टली रिकमेंड कर रहा हूँ। बहुत अच्छी माइक है। इसकी वॉइस अभी देख लिए वापस, तो उसका वॉइस एकदम परफेक्ट है, सही है। तो आप भी इसको परचेज़ कर सकते हैं। परचेज़ के लिए मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। मैंने इसको 999 में परचेज़ करा है, आप भी परचेज़ कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू सो मच।